નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશન માં આપનો સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 7 વિષય હિન્દી ના પાઠ 5 ના અભ્યાસ સોલ્યુશન વિશેની ચર્ચા કરીશું જો ચેનલ માં નવા હોય તો ચેનલ ને સબસ્ક્રાઇબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન 1 કાવ્યકો ડીવીડી મોબાઈલ જેવા સાધનો કે માધ્યમ સે સુનાગર उसका व्यक्तिगत और सामूहिक गान करवाइए। प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के, के मौखिक उत्तर दीजिए पहलू जब आप क्या क्या कर सकते हैं जवाब आवश्यक मैं नदी में तैर सकता हूँ मैं कुएं से पानी निकाल सकता हूँ मैं साइकिल चला सकता हूँ मैं पतंग उड़ा सकता हूँ मैं क्रिकेट में अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर सकता हूँ इस तरह मैं बहुत से काम कर सकता हूँ बीजू विविध क्षेत्रों में मनुष्य ने क्या क्या प्रगति की है उत्तर रासायनिक के खाद और ट्रैक में बनाकर मनुष्य ने कृषि क्षेत्र में अनाज का उत्पादन बढ़ाया है विद्युत शक्ति से चलने वाली मशीनों द्वारा उसने औद्योगिक क्षेत्र में કપડા પ્લાસ્ટિક રબર આદિ તરસો એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો ત્યારબાદ ડાઉનલોડ કર્યા બાદ તમે તેમાં મોબાઈલ નંબર ડાયલ કરીને સેન્ડ ઓટીપી બતાવશે ઓટીપી નાખ્યા બાદ આ પેજ ખુલશે તેમાં એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના પેપરો જોવા મળશે આ પેજ ખોલતા દરેક ધોરણો જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કરવાથી તમારા વિષયો જોવા મળશે કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કરવાથી તેમના ચેપ્ટરો જોવા મળશે કોઈ પણ ચેપ્ટર પર ક્લિક કરવાથી પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશન અભ્યાસ સોલ્યુશન અને ગાલા સ્વાધ્યાય પોથીના સોલ્યુશનો જોવા મળશે वीडियो आगल बधाता बेटी की तरह मैं किसी का सहारा बनने के लिए पहले स्वयं को सहारा देने लायक बनाऊंगा मैं खूब पढ़ूंगा और फिर धन कमाऊंगा धन से मैं दूसरों की मदद करूंगा मैं गरीब विद्यार्थियों की पढ़ाई लिखाई में पूरी मदद करूंगा लाचार मरीजों के इलाज का प्रबंध करूंगा बेरोजगारों को कोई ना कोई काम दिलाऊंगा इस तरह दूसरों के सहारे पूरी कोशिश करूंगा अन्य जीवों में मनुष्य महान कैसे है तो जवाब अवश्य मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने समझने की विशेष बुद्धि है इसी बुद्धि के द्वारा उसने अनोखे आविष्कार किए हैं। मनुष्य को वाणी का वरदान मिला है <coughs> उसके पास भाषा की शक्ति है इसके बल पर उसने सभ्यता और सांस्कृतिक विकास किया है इस प्रकार मनुष्य अन्य जीवों की अपेक्षा महान है प्रश्न चार काव्य में उज्जवलित प्रकृति के तत्व बताए हैं और उनके समानार्थी शब्द दीजिए पहलू से धरती जवाब आवश्यक भूमि पृथ्वी पर्वत पहाड़ नदी सरिता माटी मिट्टी अंबर आकाश अग्नि आग पवन तो हवा प्रश्न त्रन निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए और शब्द में से उसका अर्थ ढूंढकर बताइए पहलो हृष्ट तो जवाब हट्टा कट्टा। बीजो संवाद जवाब आवशे बातचीत तीजो शीघ्र जवाब आवशे जल्दी चौथो जोहर तो जवाब आवशे पराक्रम युद्ध में शत्रु की विजय निश्चित हो जाने पर राजपूत स्त्रियों का अग्निकुंड में जल भरता है पांचवो अजनबी तो जवाब आवशे अपरिचित छठो वेदांत જવાબ આવશે બ્રહ્મ વિદ્યા સાતમું મુ જવાબ આવશે ભાગ્ય આઠમો જવાબ આવશે નવમું વૃત્તિ તો જવાબ આવશે મનસ્થિતિ મન કી પ્રવૃત્તિ દસમો સ્પષ્ટ જવાબ આવશે સાફ સાફ પ્રશ્ન ચાર निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ बताइए पहलू पृथ्वी के लाल तेरा सा बाल, तेरे में तांडव का ताल है तो जवाब तेरे पास हिमालय जैसा ऊंचे-ऊंचे दर्जे का दिमाग है तू तो क्रोध में अपनी बहुत तिरछी कर दे उसका वही असर होगा जो शिव के तांडव की ताल में है बीजो गुरु सा मति पवन सा तू गतिमान तेरी नभ में ऊंची उड़ान है तो जवाब हे मनुष्य तुझ में महान देव गुरु जैसी बुद्धिमता है और तू पवन की तरह गतिशील है तो आकाश से भी ऊंचे पहुंचने की शक्ति रखता है थैंक यू